बात जब AI पावर्ड स्मार्टफोन्स की आती है तो द सैमसंग गैलेक्सी Z Fold 7 सिर्फ क्लेम नहीं करता बल्कि पूरा गेम चेंज करता है। इस फ़ोन के AI फीचर्स लिटरली हर टास्क को इजी बना देता है। सबसे पहले बात करते हैं मेरे फेवरेट फीचर की, चैट असिस्ट। तुम कुछ भी लिखो और AI उसे तुम्हारे कंटेंट के हिसाब से रीराइट कर देता है। फिर आता है जनरेटिव एडिट, मतलब बस फोटो क्लिक करो, जिस चीज़ को हटाना या मूव करना है उसको सर्कल करो और एआई इंस्टेंटली फिक्स कर देता है। लिटरली फोटोशॉप लेवल एडिटिंग बिना कोई एफर्ट के। और हाँ, लाइव ट्रांसलेट टू नेक्स्ट लेवल है। तुम किसी भी लैंग्वेज में बात करो और ये फीचर आपके सवालों को रियल टाइम में ट्रांसलेट कर देता है। इवन कैमरा भी स्मार्ट हो गया है गैलेक्सी एआई के साथ। वो सीन को समझता है, लाइटिंग एडजस्ट करता है और हर फोटो को परफेक्ट बना देता है। This isn't just a smartphone, it's a smarter way to think, create and connect. Switch karo to the smartest AI smartphone of 2025, the Samsung Galaxy Z Fold 7.